दोस्तों अगर आपके पास Redmi या Poco का डिवाइस है और आप अपने डिवाइस में HyperOS को जैसे अपडेट करते हैं तो आपने देखा ये प्रॉब्लम आ रही है। स्पीकर की जो आवाज़ है काफ़ी लो हो चुकी है। इसी के बारे में बताने वाला, अगर ये प्रॉब्लम मिल रहा है तो इसको फिर से फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ मैंने कैसे फिक्स किया है। एक डिवाइस में मैंने यहाँ पे सेटिंग करके रखा हुआ है और दूसरे डिवाइस में अभी दोस्तों मैंने यहाँ पे सेटिंग करके नहीं रखा हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे देखें तो ये पोको का डिवाइस है, इसमें मैंने अभी कोई भी सेटिंग नहीं किया है और इसकी ऑडियो आप दोस्तों सुन सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें जो ऑडियो आ रही है काफ़ी लो आ रही है। और इसके बारे में बात करें तो ये देख सकते हैं Redmi का डिवाइस है और इसकी ऑडियो आप यहाँ पे सुन सकते हैं। तो दोस्तों आपने यहाँ पे सुना कि इसमें जो ऑडियो आ रही है काफ़ी अच्छी तरीके से आ रही है। तो इसके लिए आपको 4 से 5 सेटिंग करना है, जिसको करने के बाद आप यहाँ पे ऑडियो की जो प्रॉब्लम आ रही है उसको फिक्स कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली क्या करना है, सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहाँ से बैक हो जाना है और बैक होने के बाद आपको जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन में। दोस्तों जैसे सेटिंग वाले ऑप्शन में जाइएगा, सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने में नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। इस ऑप्शन पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करना है सबसे पहले तो आपको यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन देखने मिलेगा। तो आपको क्या करना है, मीडिया साउंड को आपको यहाँ पे फुल कर लेना है। देन उसके नीचे में आप जाइएगा तो नीचे में जाने के बाद एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड। अगर ये ऑप्शन आपका यहाँ पे ऑन किया हुआ है तो सिंपली क्या करना है, इस ऑप्शन को आपको यहाँ से ऑफ कर देना है। देन उसके बाद नीचे में जाना है और नीचे में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने मिलेगा हैप्टिक फीडबैक लेवल का। अब दोस्तों होता क्या कि अगर आप यहाँ पे हैप्टिक फीडबैक लेवल को काफी यहाँ पे हाई करके रखिएगा तो जो ऑडियो की क्वालिटी है काफी लो हो जाती है। तो इसको क्या करना है, आपको मीडियम में सेट कर लेना है या आप यहाँ पे बंद कर सकते हैं अपने हिसाब से। इसको आपको मीडियम में सेट कर लेना है। ये मीडियम में सेट करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन में जाना है। देन उसके बाद आपको साउंड इफेक्ट का ऑप्शन ऊपर में जो शो हो रहा है इस पे आपको क्लिक करना है। अगर आपका यहाँ पे Xiaomi साउंड में क्लिक किया हुआ है तो इसको आपको डॉल्बी एटमॉस में सेट कर लेना है। Xiaomi क्लाउड में क्या होता है कि इसमें दोस्तों बूफर का आवाज ज्यादा आता है, जिसके चलते क्या होता है कि ऑडियो की क्वालिटी काफी यहाँ पे दब जाती है। जैसे बास आप देखने होंगे कि जैसे बास अगर ज्यादा आ रहा है तो उससे क्या होता है कि ऑडियो की क्वालिटी काफी दब जाती है और डॉल्बी एटमॉस में ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता। तो इसलिए आपको डॉल्बी एटमॉस वाले ऑप्शन को आपको यहाँ पे सेट कर लेना है। देन उसके ग्राफिक इक्वलाइजर में जाना है, आपको यहाँ पे कस्टम पे सेट कर लेना है। इक्वलाइजर को आपको यहाँ पे सेट नहीं करना। इक्वलाइजर अगर जितना यहाँ पे बढ़ा के रखिएगा उतना आपका साउंड यहाँ पे दब के आएगा, इसलिए आपको यहाँ पे कस्टम पे इसको सेट कर लेना है। ये करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक हो जाना है। बैक होने और फिर से आपको सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद इस बार आपको जाना है एडिशन सेटिंग में। एडिशन सेटिंग में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा एसेसिबिलिटी का। इस एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे हियरिंग का ऑप्शन मिलेगा। हियरिंग वाले ऑप्शन में जाना है और हियरिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको ऑडियो बैलेंस का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये आपका बैलेंस किया हुआ है तो सिंपली क्या करना है, एक बार दोस्तों आपको इस प्रकार से एडजस्ट कर लेना है और इसको आपको मिडिल में सेट कर लेना है। यहाँ पे देखिए लेफ्ट और राइट लिखा हुआ है। अगर लेफ्ट साइड में ज्यादा किया हुआ रहेगा तो लेफ्ट साइड का स्पीकर आपका बजेगा, राइट साइड का स्पीकर नहीं बजेगा। राइट में अगर आप यहाँ पे सेट कर लेते हैं इस प्रकार से तो क्या होगा कि राइट का स्पीकर में साउंड ज्यादा आएगा और लेफ्ट वाला में कम आएगा। तो इसको आपको इस प्रकार से बैलेंस कर लेना है। जब आप बैलेंस कर लीजिएगा देन उसके बाद आप यहाँ पे ऑडियो सुनिएगा, अच्छी क्वालिटी में ऑडियो आपको ज्यादा आवाज सुनने को मिल जाएगा। और साथ में मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप यहाँ पे दोनों स्पीकर में सेम साउंड लाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मोनो ऑडियो को भी यूज कीजिएगा, तो इससे भी स्पीकर की आवाज काफी बढ़ जाती है। देन उसके बाद दोस्तों मैं आपको यहाँ पे आवाज सुना देता हूँ। सबसे पहले इसमें आवाज सुन सकते हैं और मोनो ऑडियो में कितनी आवाज आती है वो भी आप यहाँ पे सुन लीजिएगा, जैसे आप यहाँ पे सुन सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो यहाँ पे काफ़ी बढ़ चुकी है। और उसी प्रकार से अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसको अगर मोनो ऑडियो में सेट कर लेता हूँ तो मोनो ऑडियो में सेट करने के बाद अब और आप देखिए साउंड और यहाँ पे इंप्रूव हो जाएगा। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा सुना कि ऑडियो की क्वालिटी है जो काफ़ी इंप्रूव हो चुकी है। तो दोस्तों बस आपको ये सेटिंग करना है, उसके बाद आप यहाँ पे देखिएगा ऑडियो की क्वालिटी में इंप्रूवमेंट देखने मिलेगा। अगर फिर भी यहाँ पे आपका फिक्स नहीं होता है तो आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में जो सिस्टम लॉन्चर है उसको एक बार आपको क्या करना है, अनइंस्टॉल अपडेट कर लेना है और पुराना वाला वर्जन को यूज़ कीजिएगा, तो उससे भी दोस्तों काफ़ी फर्क यहाँ पे पड़ता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताइए।